हाय फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल। आज आप सभी के साथ एक बहुत ही यम्मी इवनिंग स्नैक्स रेसिपी शेयर करूंगी। मूंग मेथी की पकौड़ा। ये पकौड़ा बनाने में बहुत ही आसान है, बहुत ही सिंपल रेसिपी है, बहुत ही जल्दी बन जाता है, खाने में बहुत ही ज़्यादा डिलीशियस होता है, क्रिस्पी भी होता है। ये पकौड़ा काफ़ी हेल्दी भी होता है क्योंकि इसमें बहुत सारा मेथी साग यूज़ किया जाता है। आई होप आप सभी को पसंद आएगी और ये डायबिटीज़ पेशेंट्स के लिए एक अच्छा रेसिपी है। तो चलिए सिंपल सा रेसिपी को कैसे बनाते हो देख लेते हैं। तो सबसे पहले पकौड़ा बनाने के लिए एक बाउल में मेथी साग ऐड करेंगे। यह मैंने 1 कप मेथी साग लिया है। इसे मैंने अच्छे से क्लीन करके धो के छोटे छोटे पीसेस कर लिया है, देखिए इस तरह से। अब एक मीडियम साइज़ प्याज ऐड करेंगे, स्लाइस किया हुआ प्याज। 2 से 3 चॉप किया हुआ हरी मिर्च, या फिर अपना स्वाद अनुसार आप ज़्यादा या कम कर सकते हैं। तो आप देखिए 1/2 कप मूंग दाल अच्छे से धो के आधा घंटे के लिए मैंने सोक करके रखी थी। उसके बाद ग्राइंडर में इस तरह का पेस्ट बना लिए हैं। अब ये पूरा ऐड कर देंगे। अब 2 टेबलस्पून बेसन ऐड करेंगे। अब 1 टीस्पून हल्दी पाउडर, 1 टीस्पून कश्मीरी चिली पाउडर, या फिर आप नॉर्मल चिली पाउडर भी ले सकते हो। 1/2 टीस्पून जीरा पाउडर, 1/2 टीस्पून धनिया पाउडर। अब नमक स्वाद अनुसार। अब सब कुछ बहुत ही अच्छे से मिक्स करेंगे हाथों की मदद से, देखिए इस तरह से। तो देखिए अब ये रेडी है। अब हम इसका पकौड़ा बनाएंगे। तो देखिए तेल मैंने पहले से गर्म होने के लिए रख दी थी। आप देखिए पकौड़ा के शेप में इस तरह से लेंगे और गर्म तेल में छोड़ेंगे, देखिए इस तरह से। तो लो टू मीडियम फ्लेम में हम इसे फ्राई करेंगे। जब बॉटम साइड में लाइट कलर आ जाएगा तब हम इसे पलटेंगे, देखिए इस तरह से। देखिए इस तरह से एक एक करके हम पलटेंगे। तो अब हम इसे बिल्कुल गोल्डन ब्राउन करके फ्राई कर लेंगे। तो देखिए आप देख सकते हैं पकौड़ा के अंदर बहुत ही अच्छा गोल्डन कलर आ गया है। तो अब हम इसे टिश्यू पेपर में निकाल लेंगे। अब सेम प्रोसेस में बाकी का पकौड़ा भी हम फ्राई कर लेंगे। तो देखिए पकौड़ा हमारा फ्राई हो चुकी है। अब हम इसे सर्व कर देंगे। तो हम यह मीठी चटनी के साथ सर्व करेंगे। इस मीठी चटनी का रेसिपी मेरे चैनल में मिल जाएगा और लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स पर दे दिया है। अगर आपको चाहिए तो वहाँ जाकर चेक कर सकते हैं। और या फिर आप अपना पसंदीदा कुछ भी चटनी के साथ सर्व कर सकते हैं। तो देखिए मैं आपको तोड़ के दिखाती हूँ, देखिए अंदर का टेक्सचर।
तो प्लीज़ आप भी इस मूंग मेथी पकौड़ा को घर पे ज़रूर एक बार ट्राई कीजिएगा। इंशाल्लाह आप सभी को पसंद आएगी। अगर आपको आज की रेसिपी अच्छी लगी तो प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक करें, सबके साथ शेयर ज़रूर करें और प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। थैंक्स फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफिज़।